तो शुरुआत करते हैं थोड़े से नमक के साथ। 1/4 छोटा चम्मच नमक, 1/4 छोटा चम्मच अजवाइन, 2 लहसुन की कलियां बारीक कटी हुई, 1 छोटा चम्मच मस्टर्ड या सरसों का पेस्ट, और इस मिक्स में डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च, 1/4 छोटा चम्मच काली मिर्च, और मैं डाल रही हूँ 2 छोटे चम्मच व्हाइट विनेगर, जो काफी आसानी से मिल जाता है। इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और अब हम डालने वाले हैं ऑलिव ऑयल। तो जैसे मैंने 2 छोटे चम्मच विनेगर के डाले थे, मैं डालने वाली हूँ 8 चम्मच ऑलिव ऑयल के। और हमेशा जब हम सैलेड ड्रेसिंग बनाते हैं 1:4 का प्रोपोर्शंस रखिए, कि मैंने 1 छोटा चम्मच विनेगर का डाला है तो मैं हमेशा डालूंगी 4 छोटे चम्मच ऑयल के या तेल के। ये बन गए 8 छोटे चम्मच ऑलिव ऑयल के। इसमें आप साधारण तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ऑलिव ऑयल सैलेड ड्रेसिंग्स के लिए बना है। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल ना हो, आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं तिल के तेल के साथ, मूंगफली के तेल के साथ, क्योंकि ऑलिव ऑयल का बहुत फ्लेवर होता है सैलेड ड्रेसिंग्स में। तो इस तेल और विनेगर के मिक्सचर को हमने अच्छी तरह से मिलाया है, जैसे आप देख सकते हैं, देखिए कितना क्रीमी बन गया है, और ये सिर्फ फेंटने से होता है, तो अच्छी तरह से फेंट लीजिए। ये बन गया ग्रीक सैलेड का ड्रेसिंग। तो अब हम इस बोल में डालेंगे ये सारी सब्जियां, 1 कप टमाटर, 1 कप सैलेड के पत्ते, 1 शिमला मिर्च, 1 खीरा, प्याज और 1/2 कप ऑलिव्स का। पनीर, जिसको हमने 3-4 घंटों के लिए विनेगर में भिगो कर रखा था ताकि वो नरम और खट्टा बने फेटा चीज की तरह, उसको जरा सा धो लेते हैं पीने के पानी के साथ। और इसको मैं थोड़ा क्रम्बल कर लेती हूँ ऐसे, ताकि ये पूरे सैलेड में अच्छी तरह से मिल जाए और हमारा ड्रेसिंग भी इसमें सोख जाए। तो अब हमारा पनीर बिल्कुल फेटा चीज की तरह लगेगा। तो ग्रीक सैलेड ऑलमोस्ट तैयार है, इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। देखिए इसके कलर्स, क्या खूबसूरत कलर्स दिख रहे हैं, टमाटो का लाल, शिमला मिर्च का हरा रंग, फेटा चीज, और इसमें डालेंगे ये खूबसूरत ग्रीक सैलेड ड्रेसिंग, जिसके अंदर लहसुन है, मस्टर्ड है, विनेगर है, और इसको फिर से अच्छी तरह मिला देते हैं। तो ग्रीक सैलेड तैयार है, मैं इसको एक सैलेड बोल में परोस देती हूँ। ये सैलेड हम 2 से 3 लोगों को परोस सकते हैं। थोड़े से ऑलिव्स डालते हैं ऊपर से, और ऊपर से 1 ड्रिजल ऑलिव ऑयल का ऐसे। तो ये बन गया है ग्रीक सैलेड रेडी। फूड फूड इट्स सिजलिंग।